दोस्तों ये लड़का रोड के बीचों बीच कोई ऐसा कमाल की 3D पेंटिंग बना रहा है जिसे आज से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा। वैसे तो शुरुआत में देखने पर ये आपको उतना अच्छा नहीं लग रहा होगा, बट लास्ट में ये लड़का जो शानदार सी 3D पेंटिंग बनाता है उसे देखकर मैं भी हैरान हो गया था। वैसे आपको क्या लगता है कि ये लड़का क्या बना रहा है? अगर आप लोगों को पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर आप लोगों को नहीं पता तो चलिए मैं ही बता देता हूँ। लेकिन उससे पहले आप मुझे अपना छोटा भाई समझ के इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों फाइनली ये लड़का अपने कलाकारी से रोड के बीचों बीच में पानी से भरा एक सुंदर सा तालाब का 3D पेंटिंग बना देता है।